بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. محترم سامعین السلام علیکم. ادارہ تعلیمی تحقیق تنظیم اساتذہ راولپنڈی کے زیر اہتمام ایک سیمینار منعقد ہوا جس میں تعلیم کے مختلف موضوعات پر بات کی گئی. آج کا خاص موضوع تھا ہمارا نظام تعلیم، ہمارا طریقہ امتحان، نئی پالیسی، کہاں تبدیلی کی ضرورت ہے اور کہاں تبدیلیاں آ رہی ہیں. اس سلسلے میں جناب طیب ہاشمی صاحب نے ایک گراں قدر گفتگو کی ہے، آپ کے سامنے ان کی یہ گفتگو رکھی جا رہی ہے تاکہ ہم دیکھیں کہ ہمارے تعلیمی نظام میں اور ہمارے اسسمنٹ سسٹم میں کہاں پہ تبدیلیوں کی ضرورت ہے اور ہمارے طلباء کیوں اس معیار پر پورا نہیں اتر رہے جو معیار ہونا چاہیے. ہم اور ہمارے بچے وہ کوالٹیز کیوں حاصل نہیں کر پا رہے، ہمیں کن چیزوں کو سامنے رکھنا چاہیے پڑھاتے ہوئے، کن کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، اس پر جناب طیب ہاشمی صاحب نے سحر حاصل گفتگو کی ہے. مجھے امید ہے کہ یہ گفتگو ہمارے لیے بہت مفید ہے. تو آئیے سنتے ہیں جناب طیب ہاشمی جو آج کل پیک لاہور میں آئٹم ڈیولپمنٹ کے کام میں ان کی شمولیت ہے اور وہ اس کام میں لگے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم اس گفتگو کو سنیں، اسے سمجھیں اور اس کے مطابق عمل کریں. ہاں جی بالکل، یہ بہت اچھی بات نہیں ہے. اچھا، گزارشات تو شروع ہیں کہ نصیر صاحب نے ایک چھوٹی سی بات کی تھی، وہ چھوٹی سی ہی بات ہمارے بڑے صغیر میں جب ایجوکیشن سسٹم لارڈ مکالے کے بعد چینج ہوا تو وہ ابھی تک وہی چھوٹی سی بات گردش کر رہی ہے. وہ چھوٹی سی بات انہوں نے جو کہی تھی وہ دراصل کافی وسیع بات ہے اگر سمجھی جائے، کہ ہمارے پاس جو بچہ کچی کلاس میں آتا ہے وہ ایک کھلا دماغ لے کر آتا ہے، وہ بہت سے سوالات ہوتے ہیں، وہ سیکھنا چاہتا ہے، وہ بہت اوپن مائنڈلی چیزوں کو جو ہے وہ دیکھنا چاہتا ہے، کائنات کو دیکھنا چاہتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی ہے. اللہ تعالیٰ کو فطرت کے اوپر پیدا ہوتا ہے کوئی بھی بچہ ہمارے پاس ایرسپیکٹو ٹو اینی ریلیجن. تو جب ہمارے پاس دسویں کے بعد بچہ نکلتا ہے پورے 11 سال کی محنت کے بعد، تو ہم اسے کند ذہن کر کے اتنا مرکوز کر کے اس کو لمیٹیڈ کر کے چھوڑتے ہیں تاکہ وہ بچہ صرف اور صرف لمیٹیڈ بات سوچ سکتا ہے. اور جو اگر دسویں تک لمیٹیڈ ہے تو وہ جب ماسٹر تک جاتا ہے تو وہ مزید لمیٹیڈ رہتا ہے. تو جب ماسٹر کرنے کے بعد جب وہ ایم فل یا پی ایچ ڈی لیول پر جاتا ہے تو وہاں پتہ چلتا ہے کہ جو کچی والا بچہ تھا وہ بچہ اگر ایم فل میں اس کو بٹھا دیں تو وہ بہت اچھا رزلٹ دے گا، کیونکہ ایم فل میں وہی تھنکنگ ہوتی ہے، وہی کریشن ہوتی ہے جو ہم نے کچی کلاس والے بچوں کی فاؤنڈ کر. یعنی ہم نے یہ ہمارا طریقہ تدریس ہے کہ ہم ہر کلاس میں جب بچہ آتا ہے ہم کہتے ہیں ڈویژن کر دیں سبجیکٹس کی، یار یہ سبجیکٹس یہ بچہ پڑھے گا تو مختلف اینگل سے بچے کو انڈرسٹینڈنگ ہوگی. لیکن ہم نے اس کو آہستہ آہستہ ایسے محدود کیا کہ ہمارے پاس انگلش کا یا اردو کا یا میتھس کا یا سائنس کا ہمارے پاس یا کچھ مجرد نالج ہے ٹو میں. تو ہم نے اس بچے کو ایسے باؤنڈ کیا کہ ہر ایک چیپٹر پڑھانے کے بعد، حالانکہ ٹائٹل ہوتا ہے ٹائٹل کے اوپر تو اوپن ڈسکشن اوپن نالج ہونا چاہیے، اور ٹیچر جتنا زیادہ قابل نالجبل ہوگا اتنا زیادہ ہی اس کا شکل اتنا زیادہ وسیع دماغ ہوگا. تو ہم لوگوں نے یہ کیا ہے کہ اس ٹائٹل کو پڑھنے کے بجائے یا پڑھانے کے بجائے ہم نے اس کے اندر کانٹینٹ پڑھایا، اور اس کانٹینٹ کے بعد جو 2-4-5 کوشچن ایکسرسائز میں یا مشق میں ہوتے ہیں ہم بچوں کو وہ کروا لیتے ہیں. اگر بچہ اس ٹائٹل کے حساب سے کچھ سوال پوچھتا ہے تو 0.1% کوئی استاد ہوتا ہے جو اس کو سیٹسفائی کرتے ہیں، نہیں تو 99.99% ٹیچرز یہی کہتے ہیں کہ جو میں لکھواتا ہوں یا جو اس کتاب میں سوال جواب ہیں یا جو میں نے آپ کو کاپیز میں لکھوایا ہے وہی لکھو، ایون کہ اس میں ایک کاما کا بھی آپ نے ڈفرینس نہیں جانا. تو اس طریقے سے ہمارا بچوں کو کون ذہن کرنے کا سفر شروع ہوتے ہیں 2 کلاس 3 کلاس 4 کلاس کرتے کرتے
जब वो मैनुअल क्लियर करते हैं तो वो अच्छा खासा उसके ऊपर जो एक काम होना चाहिए बच्चा बिल्कुल बहुत लिमिटेड हो जाता है। और नतीजा तो ये होता है कि अब हमारे पास बच्चे कैसे रॉकेट पर जाए कैसे चांद पर जाए ये तो बहुत तरह की बातें हम करते हैं। खैर जो मेरा मौजू है मेरा ऑडियंस है जहाँ मेरा नुक नज़र था वो ये था कि दूसरी क्लास से लेकर आठवीं क्लास तक जो हमारा तरीके तदरीस है उस तरीके तदरीस में क्या चेंजेस होनी चाहिए एजुकेशन पॉलिसी या असेसमेंट पॉलिसी के ऊपर मेरा टॉपिक था। तो उस बारे में जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि टैक्सोनॉमी की एक एक्सरसाइज हमारे ऊपर हुई हमारे पंजाब गवर्नमेंट जो पंजाब में पब्लिक स्कूल्स के बच्चों के ऊपर उससे तो चले हम लोगों ने पैसा लिया या हमारे बच्चों को हमने दूसरी तरह ले गए दूसरी तरफ ले गए फिर इम्तिहान हुआ पाँचवीं का फिर आठवीं का गोया वो एक इम्तिहान अपने तौर पर ठीक ही हो या तजर्बा कामयाब हुआ या नहीं हुआ हमने उसको या ने मिलकर या पूरे के पूरे एजुकेशन ने मिलकर उसको ये शो किया कि कामयाब हो गया। हर दफा हम ये शो करते थे उन लोगों को जिन लोगों ने हमारे ऊपर एक्सपेरिमेंट किए कि बहुत कामयाब था। खैर वो तो जो होना था या जो भी एक क्रिकेट काम था वो पॉलिटिकल इशू था जो भी वो तो एक उनको एक बात समझ आई कि हम सॉलिड एक्सोनॉमी के ऊपर जितने भी हमने एक्सपेरिमेंट किए हैं ये चीज अगर हम ऑनेस्टली अगर अपने बच्चों को दें अपने बच्चों को जो हमारे पास पब्लिक स्कूल के बच्चे आते हैं या जिनके ऊपर हमने तजर्बा किया था उन बच्चों को अगर हम ऑनेस्टली अगर इस तरीके से पढ़ाएं जैसे डॉक्टर साहब कह रहे थे कि बुजुर्ग एक्सोनॉमी के फर्ज कह रहे तीन डोमेन में से कॉग्निटिव को उन्होंने लिया चले दिमागी तौर पर बच्चों को इस काबिल बनाए कि चले कि वो ओपनली चीज़ें समझें सोचें फिर उनको पढ़ें फिर उनके ऊपर अमल करें। तो अगर इस तरीके से किया जाए तो फिर क्या बात है फिर कुछ सर जोड़ के बैठे होंगे उन्होंने एक तरीका कार निकाला जो आजकल पिछले कुछ सालों से मरवज है खत्म होने के बाद एक एस बी एस स्कूल बेस्ड असेसमेंट देन एल एस ए हुआ लास्ट ईयर असेसमेंट ये उन्होंने तजर्बात किया अपने तौर पर अगर हम अपने स्कूल्स में ये चीज़ें अगर करें तो आया हमें फ्रूटफुल नतज मिलते हैं या नहीं उसकी रोशनी में रिसेंटली पीछे दो तीन महीने पहले मुझे बैंक में काफ़ी गौर से उन लोगों को देखने का या उनकी पॉलिसी समझने का और उनके साथ जैसे डॉक्टर कहते हैं आइटम डेवलपमेंट एंड आइटम रिव्यू के लिए काम करने का मुझे मौका मिला सिस्टम का तो फिर उनसे लाजमी बात है मेरा एक पॉइंट ऑफ व्यू था मेरे बल्कि उस्ताद मोहतरम भी यहाँ बैठे हैं उनके हाथों में है मेरे दिमाग की अर्थात हुई है तो कुछ सवाल जो पूछे हैं फिर उनसे कुछ तनकीद हुई उनके ऊपर सारी चीज़ें उन सवाल में से पहला सवाल ये था कि आप लोग जो पेपर बनाते हैं या हमारे स्कूल में जाते हैं तो आप इतना मुश्किली आउट ऑफ सिलेबस पेपर क्यों बनाते हैं तो उनका जवाब ये था कि हम तो आउट ऑफ सिलेबस पेपर नहीं बनाते भाई। दूसरा सवाल ये हुआ कि अगर आप नहीं बनाते तो फिर क्या बात है फिर सिलेबस के मुताबिक नहीं होता या हमारे बच्चे नहीं सॉल्व कर सकते रियली हमारे मास्टर्स लेवल के में इंग्लिश की बात करें कॉमन सब्जेक्ट है लाजमी सब्जेक्ट भी है एक इंग्लिश का पेपर भी आता है आठवीं क्लास के बच्चे का बैक का जब आता था तो वो लेकिन जो चीज़ हम करवाना चाहते हैं या जो हमने पर्चा बनाया है असेसमेंट पॉलिसी है ये हम अच्छे तरीके से टीचर्स तक पहुंचा नहीं सकते जो स्कूल्स में पढ़ाते हैं असातिज़ा इकराम कि भाई हम तो ये पेपर बनाते हैं और ये किताब के अंदर से ही होता है लेकिन हमने उनको ट्रेन नहीं किया कि वो पढ़ाएं कैसे बच्चों को जो जहाँ पर भी जो भी खला रहा या जैसा भी रहा तो फिर तीसरा सवाल ये था कि आप आगे बताएं क्या करें तो उन्होंने कहा कि जैसे शायद देव एक्सक्यूज था या जो भी उनके पास वसाइल की कमी है जो भी उन्होंने कहा कि हमारे पास आज डिस्ट्रिक्ट में से कुछ पांच सात बंदे जो हैं वो पैक से रिलेटेड होते हैं जो पैक की इन बातों को समझते हैं आपने तो काफ़ी खुलकर बात की है समझी है ऐसी बातें तो हम लोग ये करते हैं कि हम पैक का डिस्ट्रिक्ट ऑफिस बनाएंगे वहाँ पर फिर हम लोग ट्रेनिंग बनाने करेंगे तो फिर लोगों को बताएंगे असातिज़ा इकराम लोग आप ऐसा पढ़ाएं जो हम पेपर बनाते हैं यानी कि पेपर वो पहले से बना के भेज रहे हैं और ट्रेनिंग के लिए अभी वो सोच रहे हैं या जो भी उनका तरीकाकार है। तो मैंने फिर अपने तौर पर यह कहा कि जो मेरे क्लस्टर में या मेरे हल्के अखबार में जो लोग हैं असातिज़ा इकराम
मैं उन तक एक बात पहुंचा दूं, उन्होंने तो करना है देर से करेंगे या जो भी एक सिस्टम होगा। तो मैं चले अपने दोस्तों को बता दूंगा कि ये दोस्त पेपर को 100% ऑनेस्टली जो है वो अपने बच्चों को पढ़ा कर सॉल्व कर सकें और बच्चों की उस जगह पर जो है वो तरबियत कर सकें, तालीमी तरबियत। फिर भाई हमारी पिछली मीटिंग हुई जिसमें हम लोगों ने फैसला याद किया, तो उसमें मैंने अपने तंजीम असातिज़ा के सामने रखा कि मेरे लिए एक मेरे दिल में एक दर्द है, तो इस दर्द को जो है वो मैं पहुंचाना चाहता हूं अपने दोस्तों तक। उन्होंने कहा कि हम ऐसा तरबियती इश्यूज रखते हैं, तो इस बारे में फिर जो है आज आपके सामने हाजिर हूँ। मेरा इरादा है कि अगर मैं यहाँ से कुछ चीज़ें आपके जहन में आती हैं, आपको समझ आती है मेरी बात, तो मुझे आप फीडबैक दीजिएगा, मैं फिर अपनी डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी या जो भी अथॉरिटी जहाँ तक है उनसे बात करके तो फिर किसी न किसी तरीके से लोकल तौर पर ट्रेन करेंगे, या एटलीस्ट अगर 100% नहीं 50% कॉन्सेप्ट दे दूंगा अपने टीचर्स को, ताकि वो 50% नकल से तो बच सके। तो मेरा बात ये है, मेरा जो टॉपिक था वो था दूसरी क्लास से लेकर आठवीं क्लास तक जो इम्तहान होते हैं, खास करके होने वाले हैं आगे, या खास करके पैके इम्तहान होते थे SBA या LSA उन्होंने जो भी किया, तो वो कैसे होते हैं, फिर हम लोगों ने तदरीस कैसे करनी है। सबसे पहली बात ये है, आप लोगों ने देखा कि सिंगल नेशनल करिकुलम, उससे पहले भी जो किताबें होती थी उसमें भी शुरू में तालीमी मकासद लिखे होते थे, ऐसे लोग लिखे होते थे स्टूडेंट बनने का आउटकम, सारे लोग वाकिफ है, सारे दोस्त के हर चैप्टर के टाइटल के नीचे 2 या 3 लाइन्स लिखी होती थी कि भाई इस चैप्टर के पढ़ने के बाद बच्चे काबिल हो जाएंगे कि वो ये चीज़ें जो हैं वो खुद से कर सकते, चैप्टर के अंदर से नहीं बल्कि खुद से कर सकेंगे, इतनी चीज़ें हम इस चैप्टर में बच्चों की जाएंगी नशोनमा कर रहे हैं। तो ये जो तालीमी मकासद हैं जो जब हर टाइटल के हर चैप्टर के टाइटल के उनवान के नीचे जो 3 या 4 लाइनें होती हैं तालीमी मकासद की ऐसे लोज की, असल में यही 4 लाइनें हैं जिस के ऊपर पैक जो है वो पेपर बनाता है, वो बुक के अंदर से नहीं बनाता, एक का कोई भी पेपर जो है वो पूरा चैप्टर के कंटेंट से नहीं बनता, एक का कोई भी पेपर जो है वो मश से नहीं बनता, जो हम करवाते हैं रटे लगवाते हैं बच्चों से बार बार करवाते हैं क्लास में रफ कॉपीज में घर में नीट कॉपीज से, फिर उनको उसी से मंथली टेस्ट देते हैं कि भाई ये जो आपको हमने मश करवा रहे हैं उससे इस मतलब मश से ये बात आज अपने जहन में बिठा लें कि ये मैं बड़ी जिम्मेदारी से ये बात कर रहा हूँ और ये बात भी यही बात है कि जो हमारे सामने एक्सरसाइज होती है चैप्टर के बाद, चैप्टर के पढ़ने के बाद एक्सरसाइज सिर्फ वो एक्सरसाइज होती है जो रियाजी के शुरू में मिसालें होती हैं, नमूने के तौर पर किसी कुलिये के लिए जैसे रियाजी के शुरू में मिसाल होती है ना एग्जाम्पल, वो तो निसाब कैसा नहीं होती, सिर्फ मिसाल होती है कि इसके मुताबिक आप बाकी सवाल करें। तो जो हर चैप्टर के बाद एक्सरसाइज होती है वो सिर्फ और सिर्फ नमूना होता है, किस चीज़ का नमूना होता है, वो जो शुरू में कैसे लो या तालीमी मकासद होते हैं कि हमने इस तालीमी मकासद के मुताबिक ये चैप्टर पढ़ाया और उसके बाद हमने ये 4 या 5 मिसालें दी कि इस चैप्टर से इस तरह के सवाल आप लोग बच्चे इस काबिल हो जाएंगे। ये बात होगी कि हमने पढ़ाना है बच्चों को सिर्फ SLO की बेस पर, अब SLO की बेस पे पढ़ा तो लेंगे तो पेपर फिर वो कैसे बनाते हैं। तो पेपर का ये सीन है कि जो फर्ज करें मैं इंग्लिश की बात करूँ, तो सारे दोस्तों ने इंग्लिश पढ़ी हुई है और मोस्टली हमारे दोस्त इंग्लिश पढ़ा रहे होंगे, साइंस सब्जेक्ट से बाकी सब्जेक्ट की तरफ नहीं जाता क्योंकि वो बहुत कम लोग उससे वो हैं। इंग्लिश के फर्ज करें आठवीं का एक सबक है, उस सबक के पहला सबक है आठवीं का टॉर्टर्स ऑफ द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके आप पहला SLO है सफिक्स, यानी कि स्टूडेंट ये चैप्टर पढ़ने के बाद इस काबिल हो जाएंगे कि वो इंग्लिश में लाख के बना सके सफिक्स बना सके, ठीक है। अब उन्होंने ये किया हुआ है चैप्टर पढ़ने के बाद बच्चों को पढ़ाने के बाद एक्सरसाइज में पहला सवाल इस सफिक्स का रखा हुआ, उसमें उन्होंने 4-5 सफिक्स चैप्टर के अंदर से डाले हुए हैं लाख के। अब वही है हम लोग ये करते हैं कि वही बच्चों को रटा लगाकर या याद करवा देते हैं, बहुत आसान से होते हैं। अब मसला ये है कि हमने उस जैसे सफिक्स 10 या 15 या 5 या 10 एटलीस्ट 10 सफिक्स हमने पूरे यानी कि पहले चैप्टर से लेकर 14 चैप्टर इंग्लिश में ख्याल से आठवीं 14 चैप्टर के अंदर से हमने ढूंढ कर अपने बच्चों को बना के देने 15 या 20 सफिक्स। अब ये पूरे चैप्टर से क्यों बात हो रही है,
जैसे डॉक्टर साहब ने इस बात को यहाँ स्टॉप करके थोड़ा सा मजीद क्लियरिटी की तरफ जाते हैं कि डॉक्टर साहब ने जैसे कहा कि हमारे पास मेजर करने के कुछ अगर आइटम बनाते हैं कोई बंदा सवालात बनाते हैं तो आया ये मेजर करने के कि आया ये ब्लूम टैक्सोनॉमी के कौन सी स्टेज पर ये क्वेश्चन बना है, तो उसके लिए हमारे पास मेजरिंग टूल्स क्या है। तो इनके पास एक बेहतरीन सॉफ्टवेयर है, उसके अंदर उन्होंने एसएलओस के ऊपर जो उन्होंने कॉम्पिटेंसी लेवल, फिर उसके आगे जैसे इंग्लिश की बात करते हैं एक में ग्रामर है, दूसरा राइटिंग स्किल्स है, तीसरे में उनकी ओरल स्किल्स है, तो इन चारों स्किल्स के आगे अलग अलग उन्होंने एसएलओस बनाए हुए हैं, फर्दर उनको डिवाइड किया हुआ है। ग्रामर के एसएलओस अलग हैं, राइटिंग के एसएलओस अलग हैं जैसे कम्प्रीहेंशन में या पैराग्राफ राइटिंग में, ओरल कम्युनिकेशन के अलग है जैसे प्रोनाउंसिएशन में, सिलेबस को काटने में या किसी तरीके से, तो वो मेजर करने के उन्होंने ये बनाए हुआ है। उन्होंने जैसे नॉलेज की बात हम सब कर रहे थे ब्लूम्स के फर्स्ट स्टेज नॉलेज की, तो नॉलेज के उन्होंने डिफिकल्टी लेवल भी बना के बनाए हुए, अंडरस्टैंडिंग है उसकी अलग से डिफिकल्टी लेवल है, एप्लीकेशन का अलग से डिफिकल्टी लेवल बनाए हुए उन्होंने मेजर करके, कि ये अगर हम नॉलेज लेवल पर ये सवाल बना रहे हैं, कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं एक बच्चे के लिए हम पेपर बना रहे हैं, वो इतना सिस्टमेटिक तरीका है कि पेपर बनाने के बाद हम उसके ऊपर ये लगाते हैं कि आया ये मतलब सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर के अंदर कि आया। कई तो बात है कि अगर मैं आठवीं क्लास का पेपर बना रहा हूँ तो उसमें ये मेजर किया जाएगा कि आया इसका जो बेंचमार्क है या इसका जो कि इसका जो लेवल है बच्चे का वोकैबुलरी लेवल, आया ये आठवीं क्लास के है या नाइन्थ के, ये आठवीं गई या सेवन्थ है, एक तो उन्होंने ये लगाया हुआ है और उस सॉफ्टवेयर अंदर उन्होंने इंग्लिश की पूरी सातवीं की क्लास किताब डाली है, यानी कि जो मैंने 20 सब्जेक्ट्स बनाए थे पूरी किताब में से आठवीं के, इसका मतलब ये हुआ कि वो पूरा सिर्फ और सिर्फ आठवीं क्लास के वोकैबुलरी लेवल के मैंने बनाए थे, इसीलिए मैंने आठवीं क्लास की किताब चुनी, मैंने सातवीं की या नौवीं की क्लास नहीं चुनी, मैंने कोई किताब नॉवल नहीं चुना, कोई अखबार से नहीं लिया इंग्लिश के अखबार से कि भाई आप इस तरीके से जो है वो करें, नहीं, एक तो वोकैबुलरी लेवल में वहाँ ये देखा जाता है कि ये उस बच्चे के लेवल के मुताबिक है या नहीं मेजर किया जाता है, दूसरा डिफिकल्टी लेवल जो मैंने सर बता रहे थे कि जो हमारा अंडरस्टैंडिंग है या नॉलेज लेवल है पहली बेसिक जो है वो स्टेज है रूम की, तो उसका हमारा डिफिकल्टी लेवल भी रखा हुआ है, आया ये इस ये डिफिकल्टी लेवल में अगर देखा जाए जांचा जाए तो आया ये अंडरस्टैंडिंग का सवाल है या कम्प्रीहेंशन का है, कम्प्रीहेंशन का है या एप्लीकेशन लेवल है, जब वो वहाँ पर पुट अप करते थे तो वो रेड हो जाता था और बता देते थे नहीं ये आप जो सवाल बना रहे हैं ये तो एप्लीकेशन लेवल पे है, देन उन्होंने सवाल को सवालात को इस तरीके से डेवलप किया होता है कि 30-30% उन्होंने रखे हैं। अच्छा मजे की बात यह जैसे डॉक्टर साहब फरमा रहे थे कि अभी वो फर्स्ट स्टेज ब्लूम के ऊपर हम लोग अभी चल रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ नॉलेज ही हमारे पास है, नॉलेज से आगे कोई चीज़ नहीं है, सम टाइम तो नॉलेज भी एब्सेंट माइंडेड होते हैं हमारे पास बच्चे इस एरा के, खास तौर पर नॉलेज भी नहीं होता, लेकिन पैक ने जो पेपर बना रहे हैं पिछले 2 साल से और आगे उनकी जो स्ट्रेटेजी है मैं आपको वो भी बताऊँगा कि पेपर बना रहे हैं वो सिर्फ 3 स्टेजेस पैक ने डील कर रहे हैं इसका, नॉलेज अंडरस्टैंडिंग और एप्लीकेशन, यानी अंडरस्टैंडिंग या कॉम्प्रीहेंशन, नॉलेज लेवल पहला लेवल है बहुत बेसिक लेवल है, उसके बाद कॉम्प्रीहेंशन है और तीसरे लेवल जिसके ऊपर वो अभी तक काम कर रहे हैं, तीसरे लेवल से ऊपर कॉग्निटिव पे हम लोग नहीं गए वो है जी एप्लीकेशन, और अल्लाह करे कि 3 लेवल्स को भी अगर हम मीट कर लें तो ये बहुत बड़ी बात होगी, ये एक उन्होंने एक काबिश की हुई है, अगर हमारे वाकई हम इन्वायरमेंट हमें शूट करते हैं सारे माहौल हमारी पॉलिसीज हमारी गवर्नमेंट सारी चीज़ें तो एक अच्छा सिस्टम डेवलप करने में हम कामयाब हो जाएंगे अगर वो ट्रेनिंग सिस्टम भी करते हैं, तो ये 3 लेवल के मतलब हमारे पास मेजरिंग टूल, डॉक्टर आप कह रहे थे कि हमारे पास क्या मेजरिंग टूल है, तो सॉफ्टवेयर है बड़ा बेहतरीन सॉफ्टवेयर उन्होंने की वो शायद मेरे ख्याल से वहीं से आया होगा जहाँ से इन्होंने वो करके भेजा है या जहाँ से भी इनके उस्ताद हैं, लेकिन एक आउटस्टैंडिंग किस्म का है उनके पास एक टूल है, ठीक है सॉफ्टवेयर है उसके अंदर सारी चीज़ें हैं और उसमें हमारे पास इस वक्त जो हम लोग मतलब पेपर बना रहे हैं या पेपर बना रहा है वो ऐसे नहीं 2020 का बना रहे हैं, मतलब सिविल सिंगल नेशनल करिकुलम को डील कर रहे हैं, ये भी नहीं कि हमारे पास पुराना या कोई और निज़ाम है या कोई ALP का है या बाकी जो हमारे पास निशा पैरेलल चल रहे हैं तो नहीं बना रहा, यही बना रहा है और सिंगल नेशनल करिकुलम को अगर कोई टीचर अगर मैं आठवीं का सवाल बनाया फर्ज करें
और मैंने सवाल बना दिया अपने ही जहन से, बच्चों के आठवीं के लेवल का कोई क्वेश्चन बना दिया, तो वो वहां पर ये भी शो कर लेते हैं कि ये सिंगल नेशनल करिकुलम से नहीं है, ये भी उधर हाईलाइट हो जाता है। मतलब एक अच्छी चीज वो कर रहे हैं, मेजर कर रहे हैं। वापस हम आते हैं कि अपने टॉपिक की तरफ, कि पेन जो है वो पेपर कैसे बनाते हैं, हमें पढ़ाना कैसे चाहिए। तो जो हमने मैंने गुजारिश आपकी कि वो ऐसे लॉज बेस बनाता है, यानी दूसरे लफ्जों में वो कॉन्सेप्ट लेवल के बनाते हैं। कॉन्सेप्ट लेवल में इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे जो साइंस सब्जेक्ट्स हैं वो ऑलरेडी काफ़ी पहले से कॉन्सेप्चुअल होते हैं, उसमें बैठ के बच्चे कामयाब हो जाते हैं। बल्कि हमारे असातिज़ा इकराम जो बैठे हैं, उन असातिज़ा इकराम अगर ये मेरी बात को वो देखते हैं कि जो पेट का पेपर था वो साइंस का कदरे आसान होता था एज कम्पेयर टू आर्ट्स, उर्दू इंग्लिश वगैरह। साइंस के लिए आसान होता था कि वो ऑलरेडी 50% हम कॉन्सेप्ट बेस्ड पढ़ा रहे हैं। चले हम अगर उसको अंडरस्टैंडिंग लेवल तक ही पढ़ा, नॉलेज लेवल पर ही पढ़ा रहे थे, लेकिन पढ़ाओ कॉन्सेप्चुअल रहे थे, काफ़ी कॉन्सेप्ट थे उसमें। लेकिन जो बाकी हमारे सब्जेक्ट्स हैं या लाजमी सब्जेक्ट्स हैं वो हमारे बिल्कुल उस उम्मीद नहीं करते थे, फिर हमें बड़ा टफ होता था। एक दफा मुझे भी शुरू शुरू में पता चला कि यार आप हमें इंग्लिश नए नए करके आए तो आप इंग्लिश का पेपर आ गया, तो कुछ तो मैंने कर लिया है फ्रेश था, तो कुछ फिर मुझे भी कंसल्ट करना पड़ा, उनको करके तैयार करके देना पड़ा। तो यानी कि हमारे पास कॉन्सेप्ट लेवल की टीचिंग होनी चाहिए। हम अपने इदारों में जाएँ, जो दोस्त यहाँ बैठे हैं अगर, तो वो सरबराहान इदारे हैं, वो अपने अपने स्कूल में मीटिंग करें और अपने असातिज़ा को पढ़ाने का इंतजार कर रहे हैं, या जो दूसरे दोस्त हैं वो अपने सब्जेक्ट से करें, नहीं तो वो अपने दोस्तों के साथ ही मीटिंग कर सकते हैं अपने अपने क्लस्टर में और अपनी अपनी हिम्मत के मुताबिक। ठीक है, हमारे पास बजाय हम दो नंबर ही कर देंगे, कोशिश को करें ना, उस कोशिश के साथ अगर हमारे 25% बच्चे कामयाब होते हैं अगली बार, 30% कामयाब होते हैं, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी कामयाबी होगी। कोई पूछेगा नहीं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। मैं दोबारा दोहराता हूँ कि स्टूडेंट लर्निंग आउटकम के ऊपर, तालीमी मकासद के ऊपर बच्चों को पढ़ाएं, पढ़ाना अपना वही चैप्टर है, वही कॉन्टेंट है, उसके बाद बच्चों को बेशक वो एक्सरसाइज भी बताएं कि इस पहले चैप्टर के पहले ऐसे लॉ की पहले जो हमने मकासद में जो पहला मकसद है इस चैप्टर को पढ़ाने का, उसकी ये देखें आगे मिसाल उन्होंने दी हुई है इस चैप्टर में तो ये है। लेकिन बेटा मैं आपके लोग बताऊँगा वो मैं आपकी कॉन्सेप्चुअल सवाल बोलूँगा, वो पूरी आपकी किताब कैसे होगा, होगा आपके ही सवाल, आठवीं का ही सवाल होगा फर्ज करें। तो उसके बाद बच्चे भी कुछ ना कुछ सोचने के काबिल होंगे, वो ज़्यादा पढ़ने के काबिल होंगे, वो उनको हो सकता है कि वही चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़ें। आठवीं की इसी चैप्टर का दूसरा ऐसे लॉ है पास नेवर मेंटेंस, उन्होंने पास नेवर मेंटेंस नहीं लिखा, उन्होंने ऐसे लॉ में ये लिखा है कि बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि इस चैप्टर के पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि डेड और डेड नॉट का वो कॉन्सेप्ट ले लेंगे, यानी कि पास नेवर मेंटेंस। तो इस मतलब वैसे भी कोई भी स्टोरीज है हमारे इंग्लिश में वो सारी की सारी जो है वो पास नेवर मेंटेंस पे तो डिपेंड होती है 90%, तो ज्यादा कैसे इंग्लिश में चलता ही पास नेवर मेंटेंस है। तो यानी कि बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि 90% जल्दी सीख लेंगे पहला चैप्टर पढ़ने के बाद, अगर कोई ऐसी लोग है ऐसे कॉन्सेप्चुअल वो पढ़ा स्टडी करवाए थे। दूसरा ये ऐसे लो ये है, तो उसके बाद भी उन्होंने एक्सरसाइज में बाकायदा क्वेश्चन दिया हुआ है कुए का कूड़ा कि इसमें आपने ये आपके पास टेंसेस हैं और इसको आपने पॉजिटिव और नेगेटिव बनाने हैं, तो वो बच्चों को टीचर वही करवा के तो वहीं पर इक्तफा कर लेते हैं, यानी कि उनको मुकैद कर लेते हैं, बाउंड कर लेते हैं। तो ऐसा नहीं करना, हमने उसके मुताबिक खुद से बनाने हैं। पाँच सेंटेंसेस बहुत से जितनी भी छोटी छोटी हमारी स्टोरीज पाँचवीं छठी से ऊपर आ रही हैं, प्यासा का बात सी को जो हम लोगों ने पढ़ा है, किसी डॉग, ये सारी पाँच सेंटेंस में हैं, तो हम किसी और भी जगह से उठा सकते हैं। लेकिन कोशिश करनी है कि आठवीं का अगर सब है तो उस क्लास के लेवल की वोकैबुलरी हमने यूज करनी है जो इस्तेमाल हुई है, जो अगर सिंगल नेशनल करिकुलम है या कोई भी बुक्स लिखी जाती हैं तो वो भी उधर बुक्स लिखने जब ये होता है कि एक एक लफ्स देखा जाता है, जब हमारे पास टेक्स्ट बुक लिखी जाती है आया ये आठवीं के लेवल का सवाल उन्होंने लफ्स बीच में डाला है या नहीं, सातवीं के लेवल में किताबें आस्ते आस्ते जाते हैं तो मुश्किल होती जाती है, ये भी उधर मेजरमेंट्स हैं, उनके पास मेजर करते हैं, उनके पास इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जो भी उनके पास तरीकाकार है किताबें छापने का। एक बात तो ये होगी कि हमें कॉन्सेप्ट बेस्ड।
दूसरी बात जो है वो जो आप लोगों को बताना है शायद ये आजकल मेरा कुछ अच्छे बात है आज है कि पहले हमारे पास होते थे समेटिव असेसमेंट, ठीक है, पूरे साल के आखिर में हमारे इम्तिहान लेता था पैक के थ्रू ही हम उसको करते थे, अच्छा मानते थे जो भी या काम भी करते थे। तो अभी उन्होंने ये किया हुआ है कि इसी पॉलिसी को अच्छे तरीके से मुरवज करने के लिए उन्होंने ये किया है कि हम फॉर्मेटिव असेसमेंट करेंगे कि हम हर महीने में अपने पेपर भेजेंगे पैक वाले कह रहे हैं और हर महीने में जो है वो बच्चों से टेस्ट किया जाएगा कि आज उन्होंने कितनी लर्निंग की है। यानी कि दूसरे लफ्जों में यह है कि जो लोग अगर जिन लोगों को ये पैगाम नहीं पहुंचता कि उन्होंने किस तरीके से करनी है पढ़ाना है बच्चों को कॉन्सेप्ट क्वेस्ट, तो दूसरे लफ्जों में यह है कि टीचर्स को 12 महीने अगर तो 8-9 महीने हमारे सेशन के बनते हैं तो 8-9 महीने उन्होंने नकल करानी होगी और अगर 8-9 महीने नकल कराएंगे तो हो सकता है 9वें महीने में जाकर उनको तो कम से कम आ जाएगा ना समझ कि यार ये तो ऐसे ही है, क्योंकि हमारे असातिज़े काम को भी काफ़ी चीज़ों में नहीं होता, हम लोग तो सिर्फ और सिर्फ किताब को फॉलो कर रहे होते हैं एक्सरसाइज के हवाले से भी सारी चीज़ों के हवाले से। तो कुछ ही चीज़ें उम्मीद आ गया ताकि उनके अपने भी मामला हो जाएंगे, ट्रेनिंग सेशन होगा या जो भी मामला होंगे, लेकिन ये शरीर है। दूसरी बात ये है जो अपकमिंग न्यूज़ है या एक अंडरग्राउंड कोई चल रही है सोचें वो ये है कि EPSC या इस तरीके से जो लोग पेपर्स देते हैं वो होते हैं तो तकरीबन MCQ लेवल के ही हैं। कुछ लोगों ने उन किताब है पैक वालों ने हमसे रब्ता किया कि आप लोगों का सिस्टम बहुत अच्छा है, चेक किया उन्होंने या जो भी उन्होंने चेक किया है उसके कि आप हमें करवाएं, देन फिर कुछ बोर्ड्स ने भी उनके साथ मीटिंग्स की है चेयरमैन बोर्ड्स ने या जो पॉलिसी होती है कि आप लोग फिर 9th-10th को भी अगले कुछ सालों में जो है इसके मुताबिक करेंगे। तो एक तो ये बात है, दूसरी बात यह है कि हमारा जो ये सिस्टम है एजुकेशन जो पेपर है, अब पेपर में एक सवाल होना चाहिए कि पेपर अगर हम लोग बनाते हैं अपने कॉन्सेप्ट से MCQ तो हमें कॉन्सेप्ट बेस्ड बना सकते हैं, तो आंसर क्वेश्चन कैसे कॉन्सेप्ट बेस्ड बनाएंगे या फिर हम ट्रांसलेशन चल ट्रांसलेशन भी हो जाएगी ग्रामर, तो क्वेश्चन आंसर वाला भी तो एक पोर्शन होता है ना हमारे पेपर में। तो क्वेश्चन आंसर देखिए है कि इनके पेपर जो है वो डिवाइड होते हैं जैसे आमतौर पर पेपर होते हैं ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव। तो आप लोगों ने नोटिस किया होगा अगर गौर से आप लोगों ने देखा हो कि पिछले पैक के पेपर्स या SVA के या LSA के पेपर्स में आंसर क्वेश्चन जो है वो बुक वाले नहीं होते थे लेकिन बुक्स वाले नहीं होते थे, इसका मतलब ये है कि वो फिर कहाँ से लाते थे। उन्होंने ये किया है कि एक तो आइटम डेवलपमेंट में जो पूरा पेपर बनाने में उन्होंने एक तो ऑब्जेक्टिव यूज कर लिया, ऑब्जेक्टिव हमें समझ आ गया हम किसी भी जगह से किताब से बना सकते हैं, पर सफिक्स का बना लिया, पास डेफिनेटनेस का बना लिया, कुछ हमें पता चल गया हमारे पास वोकैबुलरी है। अब आंसर क्वेश्चन में ये किया उन्होंने बाकी पेपर में ये किया जिस तरीके से डिविजन की कि बाकी पेपर में उन्होंने जैसे तीन पोर्शन कर लिए, एक तो ग्रामर का हो गया लेक्सिकल मतलब ग्रामर के सब्जेक्ट हो गया, दूसरा उन्होंने कर लिया राइटिंग, राइटिंग में ये किया उनके पास जो एस्पेक्ट है राइटिंग वाला उसमें उन्होंने कम्प्रीहेंशन पैराग्राफ, आपने देखा होगा वो कम्प्रीहेंशन पैराग्राफ अगर 8वीं का पेपर हम बना रहे हैं तो 8वीं का लेवल का होना चाहिए वो कैपरी लेवल का, बच्चों के एक माइंड के मुताबिक 8वीं का ही उसमें अल्फाज इस्तेमाल होने चाहिए, मुश्किल अल्फाज मुश्किल कॉन्सेप्ट नहीं होगा 8वीं से ज़्यादा। फिर उसके नीचे 4 या 5 क्वेश्चन उन्होंने पूछे हुए हैं उस कम्प्रीहेंशन में से, ये वही कम्प्रीहेंशन को डील करने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर तो नॉलेज बेस है तो कम्प्रीहेंशन का मुकम्मल उनमें से हम लोगों ने वो प्रॉम या इस तरह के क्वेश्चन होते हैं सारी चीज़ें कि उसके अंदर से होगा, तो आंसर क्वेश्चन जो है वो भी बुक से नहीं होगा, हम लोग खुशी खुशी बच्चों की बात करवाते हैं तो कोई भी बुक के अंदर से नहीं होगा, कोई भी सब्जेक्ट है उसका कम्प्रीहेंशन जो है उन्होंने वहाँ से लिया होगा, हमें ये बताना है कि कम्प्रीहेंशन को किस तरीके से सॉल्व करने को कम्प्रीहेंशन पैराग्राफ। फिर उसके साथ बाकी कुछ अगर तो आम सब्जेक्ट्स हैं तो उन्होंने कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस दिए होंगे, जैसे अगर मैं इंग्लिश की ही बात कर रहा हूँ मेरा सब्जेक्ट इंग्लिश, इंग्लिश की ज़्यादा चीज़ मुझे पता भी है इसलिए और एक कॉमन भी है सारे बंदे उसको समझ भी लेंगे, तो इंग्लिश के जैसे आगे उन्होंने एक और राइटिंग स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए उन्होंने कोई ऐसे टाइप क्वेश्चन पूछ लिया कि आप अगर तो बच्चों ने 8वीं लेवल के वैसे कुछ क्वेश्चन ग्रामर में से पढ़े होते हैं तो उसमें से कोई
करंट अफेयर वैसे कोई उनके लेवल के आकर कोई टॉपिक भी आप इसके ऊपर 20 का या 100 या 50 वर्ड्स का एक ऐसे लिख लीजिए, कुछ भी लिख लीजिए, या फिर उन्होंने कोई स्टोरी की होगी कि स्टोरी पे लिखे। हम स्टोरी पता है सबको कि पास में अपने टेंस में होगी या पास टेंस में होगी, तो बच्चों को इतना पता होगा कि मैंने पास टेंस पढ़ा है, कोई भी टॉपिक उठा दे कुछ ना कुछ लिखी होगी या फर्स्ट डे एट योर स्कूल। लाजमी बात है बच्चा अगर मेहमान दे रहा है तो आखिरी साल का आखिरी वक्त चल रहा है तो फर्स्ट डे भी उसका पास आ गया, तो कुछ ना कुछ वो इस तरीके से डिस्क्राइब या वो लिख सकता है। तो दूसरा पोर्शन ये होता है उसके अंदर कि अगर हम सवाल जवाब कहें हम तो सवाल जवाब जो है वो सारे के सारे पैराग्राफ उनके लेवल के मुताबिक होगा, किताब से नहीं होगा, किताब के कॉन्टेंट से भी नहीं होगा। तो इस चीज में हम लोगों को थोड़ा सा एक रिव्यू करने की जरूरत है कि हम लोग हमेशा से ऐसे पेपर देखते आए थे कि यार परेशानी होती थी क्या मसला है, लेकिन बाद में पता चल जाता कि मसला तो ये है, जो अभी पता चल रहा है शायद मैं अभी ये हूँ तो पता चल रहा है, मुझसे पहले कुछ दोस्त जाते रहे उन्होंने आगे डिस्कस करना मुनासिब नहीं समझा होगा कि यार बाद डॉक्टर ताहिर साहब बात कर रहे थे पहले मुझसे कि हमारे पास एक राइज तरीकाकार है, हम उसकी नफी भी करेंगे तो लोग हमारे मुखालिफ हो जाते हैं, तो वो शायद उन्होंने जिस तरीके से भी समझा तो मैं नफी तो नहीं कर रहा, लेकिन मैं उसमें वो जो रेवोल्यूशन या इरतका हो रहा है चीज़ों को हमारे जहनों के इरतका हो रहा है या जो उन्होंने पॉलिसी में इरतका की उसकी मैं बात कर रहा हूँ, हमें पढ़ाने का तरीका चेंज करना पड़ेगा। आहिस्ता आहिस्ता अगर ये बेस चेंज होगी, जैसे अमेरिका वालों ने जो प्राइमरी चेंज किया था, इन्होंने जो चले ज़्यादा अपने आप को स्मार्ट समझ स्पेशली जो है वो करने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसी बात है टेक वाले, तो अगर ये चेंज होगा तो कुछ वक्त जो हमारे पास जो बचे दूसरी तीसरी में ये मैट्रिक को पहुंचेंगे, क्या पता हमारे पास मैट्रिक और इंटर लेवल वाला भी सिस्टम ऐसे ही हुआ हो, देन उसके बाद जब बच्चा ये बच्चा जब कॉन्सेप्ट लेकर एमफिल में जाएगा तो एमफिल में इसमें परेशानी ही होती है स्टूडेंट्स को, एमफिल पर भी वो कोशिश करते हैं हम किसी जगह से रेफरेंस उठाएं, किसी जगह से रटा लगाएं, किसी को कॉपी करें, हालांकि वही लोग जो कॉपी करते हैं फिर पीएचडी में कहीं से रेफरेंस को करते हैं अपनी कोशिश।